नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल पर। मैं हूं डॉक्टर अनमोल कुमार। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बेस्ट 5 कफ रेमेडीज़ इन होम्योपैथी। होम्योपैथी में 5 वो सर्वोत्तम खांसी की दवा के बारे में मेरा वीडियो है। यहाँ पर भिन्न भिन्न डॉक्टरों का दवाइयों का सिलेक्शन अलग अलग हो सकता है, लेकिन मेरा जो क्लिनिकल एक्सपीरियंस है उसके आधार पर मैं आपको आज होम्योपैथी की सर्वोत्तम 5 खांसी की दवा के बारे में बताऊंगा। इसमें सबसे पहली दवा है दोस्तों ब्रोनिया एल्बा, जिसे हम लोग शॉर्ट में ब्रोनिया कहते हैं। यह ड्राई कफ की एक महा औषधि है। इसमें आप देखेंगे ड्राई एंड पेनफुल कफ होता है। जब आप खांसी करते हैं तो आपके छाती में दर्द होता है। दोस्तों, पेनफुल स्टेरनम, आप जब खांसते हैं तो हमारे छाती के बीच में जो हड्डी होती है उसे हम लोग स्टेरनम कहते हैं। खांसने के वक्त अगर आपके स्टेरनम में दर्द हो तो दोस्तों उसमें ब्रोनिया एक बहुत ही खास दवा है। इसमें स्टेनमेट भी आता है, लेकिन दोस्तों ब्रोनिया एक बेहद ही खास दवा है जहां पर ड्राई कफ है और आपको ड्राइनेस इन थ्रोट, आपके गले में भी ड्राइनेस रहती है, सूखापन रहता है और आपको तेज प्यास लगती है। ऐसे में ब्रोनिया एक बेहद ही खास दवा हो जाती है। दोस्तों, आपको ड्राई एंड पेनफुल कफ में ब्रोनिया का 30 पावर में 5-5 बूंद 3 बार लेना चाहिए। अगली दवा है दोस्तों एंटिम टार्ट। एंटिम टार्ट जो है गीला, पीला, चिपचिपा कफ के लिए है, जिसे हम लोग वेट कफ कहते हैं। इसमें आप देखेंगे कि बहुत ही चिपचिपा और पीला कफ होने के कारण मुख्य रूप से जब होम्योपैथी में हम बच्चों के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों एंटिम टार्ट बच्चों के खांसी की, जहाँ पर रैटलिंग ऑफ चेस्ट देखने को मिलता है, जो गड़गड़ाहट युक्त खांसी होते हैं बच्चों में, जो निमोनिया जैसे लक्षण हमें देखने को मिलता है, वहाँ पर एंटिम टार्ट एक बेहतरीन दवा हो जाती है। या ब्रोंकाइटिस की या निमोनिया की एक बेहतरीन दवा है होम्योपैथी में। और बच्चों में जहाँ पर उनके छाती में गड़गड़ाहट हो वहाँ पर ये दवा देकर आप बच्चों को लाभ पहुँचा सकते हैं। दोस्तों, मुश्किल से निकलने वाले जो कफ होते हैं, जो बलगम होते हैं, चिपचिपा बलगम, उसमें आपको काली बाइक्रोम को भी याद करना चाहिए। मैं आगे उसका जिक्र करूंगा। लेकिन बच्चों के केसेस में जहां पर रैटलिंग ऑफ चेस्ट हो वहां पर एंटिम टार्ट एक बेहद ही खास दवा हो जाती है। आप एंटिम टार्ट 30 पोटेंसी का 5-5 बूंद 3 बार सेवन कर सकते हैं। अगली दवा है इसमें दोस्तों रूमेक्स क्रिस्पस। रूमेक्स जिसे हम लोग शॉर्ट में कहते हैं रूमेक्स सी। दोस्तों, यह ड्राई कफ की एक बेहतरीन दवा है। जहाँ पर कोल्ड एयर से या फिर आपने ठंडे पानी से नहा लिया या फिर आपको हल्की सी भी ठंडी हवा लग गई, उसके कारण जो आपके गले में खराश आ जाते हैं, आपके गले में दर्द होने लगते हैं, आपके गले में एक टिकलिंग सेंसेशन होने लगता है, सुरसुराहट होने लगती है और सुरसुराहट के कारण जो खांसी होने लगता है, उसकी एक महा औषधि है रूमेक्स। दोस्तों, यह दवा वैसे खांसी में बहुत ही लाभकारी है, जहां पर आपको जरा सी आप अगर तेज़ सांस लेते हैं, आपने जैसे ही एयर इन किया, ब्रीद इन किया और दोस्तों तेज़ सांस लेने के साथ आपको खांसी आने लगते हैं, ऐसे लक्षण में रूमेक्स एक बेहतरीन दवा है। और टिकलिंग सेंसेशन इन थ्रोट, ये इसका गाइडिंग सिम्टम्स है। रूमेक्स सी का आप 30 पोटेंसी 5-5 बूंद 3 बार ले सकते हैं। दोस्तों, अगली दवा है काली बाइक्रोम। काली बाइक्रोम का दोस्तों मैंने सिलेक्शन इसलिए किया है कि पुरानी से पुरानी खांसी में और ख़ास करके बुज़ुर्गों की जो खांसी होती है, वृद्ध व्यक्तियों की जो खांसी होती है, उसमें काली बाइक्रोम बहुत अच्छा लाभ करता है। इसमें जो टेनेसियस कफ होता है, आप देखते क्या है कि कफ बलगम जो है इतना चिपचिपा होता है कि वह जल्दी से निकलता नहीं है। वृद्ध व्यक्ति बार बार खांसते हैं लेकिन उनका कफ नहीं निकलता है। इसमें भी कफ चिपचिपा और पीला होता है और बहुत ही टेनेसियस होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि बहुत ही चिपचिपा होता है काली बाइक्रोम का बलगम। इसलिए दोस्तों यह बहुत ही दिक्कत से निकलने वाली कफ होती है और बुज़ुर्ग व्यक्तियों में, ज़्यादा उम्रदराज लोगों में जो दोस्तों कफ होते हैं, वहाँ पर काली बाइक्रोम अगर उनको दिया जाए तो उनको खांसी में बहुत जल्दी आराम हो जाता है। यहाँ पर आप काली बाइक्रोम 30 पोटेंसी 5-5 बूंद 3 बार दे सकते हैं। अगली दवा जो है दोस्तों वो हमारे लंग्स के लिए एक टॉनिक के रूप में है। और दोस्तों ये प्रत्येक डॉक्टर की यही सलाह होगी कि आप खांसी में इस दवा का अवश्य सेवन करें।
ये दवा जो है बेहद ही खास है होम्योपैथी में, जिसका नाम है जस्टिसिया एडाटोडा मदर टिंचर। दोस्तों, जस्टिसिया एडाटोडा मदर टिंचर पर मेरा एक वीडियो है, आप विस्तार से उसकी जानकारी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको शॉर्ट में ये बता दूँ कि हमारा किसी भी तरह का जो रेस्पिरेटरी कंप्लेंट्स हैं उसके लिए जस्टिसिया एडाटोडा एक महा औषधि है। चाहे वह कफ हो, कोरेजा जैसे लक्षण हो, दोस्तों चाहे थीसिस टीबी क्यों ना हो, चाहे निमोनिया क्यों ना हो, चाहे ब्रोंकाइटिस जैसे लक्षण क्यों ना हो, सब में जस्टिसिया एडाटोडा एक बेहतरीन दवा है। यह हमारे खांसी को, हमारे बलगम को ठीक कर देता है। दोस्तों, बलगम जो हमारे लंग्स में फंसे हुए रहते हैं उसे यह निकालने में सहायक होता है, और इस तरह से कह सकते हैं कि यह हमारे फेफड़े को साफ़ कर देता है, हमारे फेफड़े को टोन अप कर देता है। इसलिए मैंने कहा कि जस्टिसिया हमारे फेफड़े के लिए एक टॉनिक के रूप में है। दोस्तों, जस्टिसिया मदर टिंचर आप 20-20 बूंद 3 बार 4 चम्मच सुसुम पानी में मिलाकर आप खाना खाने के आधा घंटा के बाद सुबह, दोपहर, शाम 3 बार ले सकते हैं। आप इस दवा का नियमित सेवन करेंगे, चाहे खांसी किसी भी एज के हो या किसी भी तरह का हो। दोस्तों, जस्टिसिया बेहतरीन दवा है खांसी की। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। प्लीज़ लाइक एंड शेयर माय वीडियो एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।